भोलेनाथ का पसंदीदा चंदन बुखार खांसी में फायदेमंद। चंदन का तेल यूरिन में जलन से राहत दे, ब्लड प्रेशर कंट्रोल रखे। असली चंदन को ऐसे पहचाने। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। ये सब हम वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग एक माँ बाप की ही औलाद हो तो वो वीडियो पूरा देखें, और अगर वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। शिवलिंग पर अकौड़ा, धतूरा, भांग, दूध, पानी के साथ चंदन का त्रिपुंड बनाने या चंदन का लेप चढ़ाने की परंपरा रही है। सावन में तो इसका विशेष महत्व है। वामन पुराण में कहा गया है कि शिव की पूजा चंदन के साथ करनी चाहिए। चंदन के लेप से शिवलिंग को शीतलता मिलती है। पूजा के लिए कई तरह के चंदन मिलते हैं, जैसे लाल चंदन, पीला चंदन, सफेद चंदन, हरी चंदन, गोपी चंदन। वैसे दूसरे देवी देवताओं की पूजा में भी चंदन चढ़ाया जाता है। ब्रह्मा वैवर्त पुराण में कहा गया है कि चंदन में लक्ष्मी निवास करती हैं। चंदन के पेड़ से समृद्धि आती है। चंदन का धार्मिक ही नहीं बल्कि आयुर्वेद के लिहाज से भी काफी महत्व है। माना जाता है कि चंदन का पाउडर या चंदन का तेल प्रयोग में लाने से वात, कफ और पित्त को संतुलित किया जा सकता है। आज जाने चंदन से हमारी सेहत को क्या क्या लाभ होता है। यूरिन से जुड़ी परेशानी में काम आता है। चंदन को आयुर्वेद में औषधि माना गया है। ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, उल्टी को कम करता है। महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा उल्टी होने की आशंका अधिक रहती है। यूरेथ्रा छोटी होने की वजह से इन्फेक्शन तेजी से ब्लैडर तक पहुंच जाता है। यूरिन होने में परेशानी, यूरिन करते समय दर्द होना या जलन महसूस करना, बार बार यूरिन करने की इच्छा होना जैसे लक्षण उल्टी के होते हैं। वाराणसी स्थित चिकित्सा विज्ञान संस्थान BHU के द्रव्य गुण विभाग के अध्यक्ष भुवल राम बताते हैं कि उम्र अधिक होने पर इस तरह की परेशानी ज्यादा देखने को मिलती है। ऐसे में चंदन के तेल की 3 से 4 बूंदें बताशी के साथ सुबह शाम लेनी चाहिए। इसे दूध के साथ भी लिया जा सकता है। चंदन का पाउडर भी 3 से 4 ग्राम लेने से UTI में आराम मिलता है। ध्यान रखना है कि चंदन के कांडसार, लकड़ी के ऊपर की परत हटाने के बाद जो हिस्सा होता है उसे कांडसार कहते हैं, का ही इस्तेमाल पाउडर के रूप में होना चाहिए। हालांकि डायबिटीज के रोगियों को इसका इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। तेज बुखार में भी लाभ मिलता है। चंदन की प्रकृति शांत होती है। चंदन के तेल का इस्तेमाल बुखार में भी किया जा सकता है। शरीर में जलन या किसी जहर का असर है तो भी चंदन का प्रयोग करना चाहिए। कई लोगों को मुंह सूखने, जीभ अकड़ने या कंठ और तालू में परेशानी होती है। ऐसे में भी चंदन के तेल का इस्तेमाल करना चाहिए। सर्दी खांसी में भी चंदन असरदार साबित होता है। जयपुर के राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान नियक के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर सुमित नैथानी बताते हैं कि चंदन के तेल या लेप से कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है। वैसे इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। चंदन के इस्तेमाल से स्किन ग्लो करती है। त्वचा से जुड़ी बीमारियों में चंदन प्रभावकारी माना जाता है। जिन लोगों को स्किन में बर्निंग या सेंसेशन की शिकायत होती है, उन्हें स्किन पर चंदन का लेप लगाना चाहिए। चंदन की खास बात यह है कि यह स्किन को उसका नेचुरल कलर बनाए रखने में मदद करता है। शरीर के मेटाबॉलिज्म में गड़बड़ी या दूसरी बीमारियों के कारण स्किन पर असर पड़ता है। कई लोगों की स्किन का रंग हल्का हो जाता है या जगह जगह धब्बे बन जाते हैं। ऐसे में चंदन का इस्तेमाल करना चाहिए। आयुर्वेद में कुष्ठ रोगियों को भी चंदन का लेप लगाने की सलाह दी गई है। पसीने की बदबू दूर करता है। जो लोग पसीने की दुर्गंध से परेशान रहते हैं उन्हें चंदन का लेप लगाना चाहिए। चूंकि चंदन का पाउडर नेचुरल कूलंट का काम करता है, इसलिए इसे पैरों और हाथों में लगाने से पसीना कम आता है। ललाट पर चंदन का लेप लगाने की परंपरा सदियों से रही है। इसका कारण चंदन का कूलंट नेचर ही है। चंदन का लेप लगाकर कम से कम 20 से 30 मिनट बाद ही इसे धोएं। सप्ताह में 3 से 4 बार लगाने से इसका असर देखने को मिलता है। मानसिक अवसाद दूर करने के लिए चंदन का इस्तेमाल करें। चंदन को उसकी खुशबू के लिए जाना जाता है। इसकी ऐसी मनमोहक गंध होती है जो आपके ब्रेन में डोपामाइन हार्मोन को रिलीज करती है, जिसे हैप्पी हार्मोन भी कहा जाता है। ऐसी धीमी और असरदार खुशबू किसी और पौधे में नहीं होती। ये खुशबू ही मानसिक अवसाद को दूर करती है। मानसिक शांति के लिए चंदन की खुशबू दवा की तरह काम करती है। चंदन की तासीर ठंडी होती है, इसलिए जब हम चंदन का तिलक माथे पर लगाते हैं तो हमारा मन भी शांत होता है। इसकी खुशबू से डिप्रेशन और तनाव वाले हार्मोन्स भी नियंत्रित रहते हैं। चंदन की माला पहनने से मन को शांति मिलती है। रुद्राक्ष की तरह चंदन की माला भी गले में पहननी चाहिए। इससे चित्त को शांति मिलती है। इससे निगेटिव एनर्जी दूर होती है, नींद अच्छी आती है, गुस्से पर कंट्रोल होता है। प्रोफेसर भुवल राम बताते हैं कि मेडिटेशन के लिए चंदन की माला का इस्तेमाल किया जाता है। चंदन की माला पहनने से ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है। माला के अलावा चंदन का ब्रेसलेट भी पहना जा सकता है। कौन सा चंदन इस्तेमाल करना चाहिए? बाजार में आमतौर पर 2 तरह का चंदन मिलता है, श्वेत या सफेद चंदन और दूसरा लाल या रक्त चंदन। वैसे पीत चंदन, हरी चंदन, कालिएक चंदन, बर्बेरक चंदन भी मिलता है। कालिएक को ही पीत चंदन कहते हैं। हरी प्रिया या हरी चंदन को कलंबक के नाम से भी जाना जाता है।
इनमें रक्त चंदन जैसा ही गुणधर्म होता है। इस बात को लेकर उहापोह की स्थिति रहती है कि कौन सा चंदन का इस्तेमाल करना चाहिए। प्रोफेसर भुवल राम बताते हैं कि कई बार आपने सुना होगा कि मलय पर्वत से आने वाली हवाओं में खुशबू मिली होती है। यानी चंदन के पेड़ मलय पर्वत पर बहुतायत से मिलते हैं। दक्षिण में इसे झाड़ की हल्दी भी बोलते हैं। इसे दारू हरिद्रा के रूप में भी जाना जाता है। हल्दी का रंग होने की वजह से इसे दारू हरिद्रा कहते हैं। हल्दी में गांठ होती है, लेकिन इसमें नहीं होती। इसी तरह फिजी देश में हरी चंदन के काफी पेड़ मिलते हैं। देश में सफेद चंदन के पेड़ अधिक हैं, इसलिए ये बहुतायत में मिलता है। सेहत के लिहाज से सफेद चंदन का इस्तेमाल फायदेमंद होता है। रक्त चंदन क्या है, इसका इस्तेमाल किस रूप में होता है? लाल रंग का होने की वजह से इसे रक्त चंदन कहते हैं। मान्यता है कि पीले चंदन का इस्तेमाल वैष्णव, जबकि रक्त चंदन शैव और शाक्त मत को मानने वाले अधिक प्रयोग करते हैं। रक्त चंदन में सफेद चंदन की तरह खुशबू नहीं होती। कैसे पहचाने कौन सा चंदन असली है या नकली? असली चंदन की पहचान करने के 3 तरीके होते हैं। पहला, चंदन की लकड़ी को टेस्ट करके पता लगा सकते हैं कि यह असली है या नकली। इसका स्वाद तिक्त यानी तीखा होता है। अगर यह टेस्ट में तीखा है तो चंदन असली है। दूसरा, असली चंदन वह होता है जो ऊपर से सफेद दिखता है लेकिन काटने पर अंदर से लाल दिखेगा। दूसरा, असली चंदन वह होता है जो ऊपर से सफेद दिखता है लेकिन काटने पर अंदर से लाल दिखेगा। ये गांठदार होता है, यानी अंदर से कोटे बने होते हैं। यह असली चंदन की पहचान है। तीसरा, चंदन भले ऊपर से सफेद दिखे और अंदर से लाल, लेकिन जब इसे घिसेंगे तो ये पीला हो जाएगा। यह असली चंदन की पहचान है। असली चंदन की पहचान न होने पर मिलावटी चंदन के झांसे में आ जाते हैं। दरअसल, ऐसे चंदन के तेल में देवदार का तेल और रेड़ी का तेल मिला दिया जाता है। इससे चंदन की क्वालिटी खराब हो जाती है। उसमें असली खुशबू नहीं रह जाती। रक्त चंदन की पहचान की जा सकती है। लाल चंदन की लकड़ी का घनत्व पानी से ज्यादा होता है, इसलिए ये दूसरी लकड़ियों से उलट पानी में तेजी से डूब जाता है। अब आइए चंदन से जुड़ी कुछ और जानकारियां जान लेते हैं। 1 किलो चंदन की लकड़ी में कितना तेल निकलेगा? इसमें 100 ग्राम तेल निकलता है। ध्यान रहे, चंदन पाउडर का ही लेप नहीं, तेल का भी लेप किया जाता है। अंतिम संस्कार में चंदन की लकड़ी क्यों जलाते हैं? इसके पीछे लोगों की सेहत और पर्यावरण का विचार है। जब शरीर में जमा फैट जलता है, उससे तेज दुर्गंध आती है। चूंकि अंतिम संस्कार के समय समूह में लोग जमा होते हैं, शरीर के जलते समय लोग धुएं को इनहेल न कर लें या हानिकारक बैक्टीरिया फेफड़े में न पहुंच जाएं, इसलिए चंदन की लकड़ी जलाते हैं। चंदन की लकड़ी जलने पर वातावरण में खुशबू फैल जाती है।